अब हम आ चुके हैं बाजार मार्केट में। जैसे कि मेरा छाता भी उड़ रहा है। अरे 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 So the winds are like literally very rough. Hello, welcome to my channel Candy the Flying Bird, and today we are in Phuket, and right now I am in Kata Beach. So number one, Kata Beach is the place where we are gonna explore. This beach is really beautiful. यहाँ पर करने के लिए क्या है, वैसे तो यहाँ पर करने के लिए इतना कुछ नहीं, but ये बीच बहुत ही ब्यूटीफुल है, so you can enjoy the view. So if you want to go for a surfing, you can just learn here for few hours or few days, and you can come here and try that. So yes, आप ये कर सकते हैं यहाँ पर. बाजार मार्केट में. बाजार मार्केट यहाँ का बहुत ही अच्छा मार्केट है. इसे बाजार फ्रेश मार्केट के नाम से जानते हैं. ओके, सो दैट्स अ वे. But there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Thailand. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Thailand. I've been all around the globe trying to protect your soul. Alright friends, so good morning.
आज के दिन हमारा जो शुरू है वो टाइगर किंगडम से शुरू हुआ है। यू कैन सी बिहाइंड। टाइगर किंगडम का जो प्राइस टिकट है वो स्टार्ट है 900 थाई बात से, यानी 1800 इंडियन रुपीज़ से। सो फ्रेंड्स, इट्स नॉट ओनली अबाउट मनी। मैं यहाँ पर आई थी कि मुझे सिर्फ टाइगर्स देखने हैं, लेकिन व्हेन आई वेंट इनसाइड आई डिडंट फेल्ट लाइक गोइंग इनसाइड, नॉट बिकॉज ऑफ द टिकट मनी, बिकॉज आप किसी भी जानवर को अगर बहुत देर तक या बहुत सालों तक उनको सेडेटिव्स देते हो, बिकॉज आप कभी भी जंगल में शेर के इतने पास तो आप जा नहीं सकते हैं, आप लोग भी जानते हैं क्या होगा आपके साथ में। सो किसी भी जानवर को सेडेटिव देकर इतनी देर तक कंट्रोल किया जाता है ताकि आप उसके साथ में फ़ोटोज़ खिंचा सकें, वीडियोज़ बना सकें, पिक्चर्स क्लिक करवा सकें। एंड आई डोंट फील लाइक डूइंग दैट थिंग। आई नो मेरे एक के नहीं जाने से ये चीज़ें सुधरने वाली नहीं हैं। इनको काफ़ी दिनों तक सेडेटिव्स दिए जाते हैं, और आप किसी भी जानवर को अगर बहुत टाइम तक सेडेटिव्स देते हैं तो वो पागल भी हो सकता है, उसकी मेमोरी लॉस हो सकती है, और जो उनका जो लास्ट टाइम होता है वो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होता है। So I don't feel like supporting this thing. I came here just to see the tigers. If you go inside, there are tigers. You can just go and make some pictures, videos. They don't charge for that. But yes, if you want to click picture with a tiger next to you, you guys need to pay minimum 900 Thai baht. एंड अलग अलग टिकट्स हैं। एक बेबी टाइगर है, एंड देन ये है वह मीडियम साइज टाइगर, बिग साइज टाइगर, स्मॉल टाइगर। तो सबके रेट्स अलग अलग हैं। 1000 थाई बात, 1200 थाई बात। तो फ्रेंड्स, अगर आप फुकेत आते हैं तो यहाँ पर पटोंग बीच के आए बिना आपका ट्रिप पूरा नहीं होगा। हाँ, मैं जानती हूँ कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्राउड है, बहुत ज़्यादा क्राउडेड होता है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर सबसे ज़्यादा वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ आपको करने के लिए मिलती हैं। एज यू कैन सी अभी फ़िलहाल पैरासेलिंग हो रही है। सो गाइज, इट्स अ मानसून सीजन बट स्टिल पैरासेलिंग इज़ ऑन एंड द जेट स्कीइंग इज़ ऑन। सो ऐसा नहीं है कि मानसून सीजन में यहाँ पर सब कुछ बंद हो जाता है। यहाँ पर ऑफ सीज़न यानी कि मानसून सीज़न यानी कि लो सीज़न के बारे में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये है कि यहाँ फुकेत में बारिश जब होती है तो बहुत तेज़ होती है, नहीं होती है तो नहीं होती है। और इट्स नॉट लाइक कि दिन भर बारिश होती रहती है, मतलब अचानक शायद 1 मिनट बाद में इतनी तेज़ बारिश आएगी कि ऐसा लगेगा कि सब कुछ बह जाएगा, बट आफ्टर 5-10 मिनट्स वो रुक जाती है। सो दैट काइंड ऑफ वेदर यू गेट हियर इन मानसून सीजन। तो एकदम कंटिन्यूसली बारिश नहीं हो रही होती है, यहाँ पर रुक रुक कर होती है, तो आपका प्लान या पूरा दिन ऐसे ख़राब नहीं होगा। तो जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ, बिकॉज ये जो मेरा व्लॉग है ये इट्स ऑल अबाउट फुकेट ट्रैवल इन लो सीजन या ऑफ सीजन। So that's the thing. So you can see now parasailing is on and the activities are going on. So ये थी मानसून की बात कि यहाँ पर मानसून में किस तरह की बारिश होती है। तो आपको उस चीज़ों से कोई डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपका प्लान ख़राब हो जाएगा। हाँ, एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर आपको एक रेनकोट और एक अम्ब्रेला पूरे टाइम कैरी करना होगा। इवन रेगुलर सीजन में भी यहाँ पर कभी भी बारिश हो जाती है। एंड वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग मैं आप लोगों को यहाँ दिखाना चाहूँगी, ड्राई बैग्स, अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। सो इस तरह के ड्राई बैग्स आपको हर कहीं पे मिल जाएंगे शॉप्स में, अलग अलग साइजेस के, लाइक 2 लीटर्स, 4 लीटर्स, 8 लीटर्स, जो भी आपका है। मेरे पास में काफ़ी बड़े बड़े गैजेट्स होते हैं तो मैं उसको कैरी करने के लिए बड़ा ड्राई बैग लिया है मैंने। और उसके बाद में आप एक वाटरप्रूफ मोबाइल कवर ज़रूर लीजिएगा। वाटरप्रूफ मोबाइल कवर मैं आपको दिखा देती हूँ। ओके फ्रेंड्स, ये इस तरह का कुछ वाटरप्रूफ है। थोड़ा सा आप कोशिश कीजिए कि आप अच्छी क्वालिटी का लें तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा। इस पर आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, भले ही कितनी भी बारिश हो रही हो, बट इसके साथ में आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। आप गूगल मैप यूज़ कर सकते हैं आपको। और फ्रेंड्स, और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, यहाँ पे बहुत सारे टेम्पल्स भी हैं। मैं कल बिग बुद्धा गई थी जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा वहाँ जा कर के, तो वो वहाँ पर आप जा सकते हैं। लेकिन और भी बहुत सारे टेम्पल्स हैं यहाँ पर, लेकिन वो मेरी आइटनरी में नहीं है तो इसलिए मैं वहाँ पर नहीं जा रही हूँ। बट इफ़ यू आर इंटरेस्टेड यू कैन डेफिनेटली पे अ विजिट टू द टेम्पल। द एंट्रीज आर एब्सोल्युटली फ्री। मोर ओवर नाउ हम अब इसके बाद में क्या करने वाले हैं, हम इसके बाद में करने वाले हैं, वी आर गोइंग फॉर दी
लेडी बॉय शो। 45 मिनट्स का कुछ शो होता है वहाँ पे। यहाँ पर आए तो वो सब देखना पड़ेगा। ऑलराइट फ्रेंड्स, तो अब मैं आ चुकी हूँ लेडी बॉय शो देखने के लिए। अच्छा, यहाँ पर करने के लिए 2 चीज़ें और हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मसाज, डेफिनेटली उसका वीडियो मैं आपको दिखा नहीं सकती। और यहाँ की मसाज, थाई ट्रेडिशनल मसाज बहुत फेमस है जो आप यहाँ पर करा सकते हैं। एंड द नेक्स्ट वन इज़ द सिमोन कार्बोरेट। इट्स अ लेडी बॉय शो। और लेडी बॉय क्या होता है क्या नहीं होता है वो आप गूगल कर लीजिए, वो आपको पता चल जाएगा। अंदर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी शो के ड्यूरेशन में अलाउड नहीं है, तो मैं कोई वीडियो या फोटोज़ का शेयर नहीं कर पाऊँगी। आप यूट्यूब पे देख सकते हैं अगर कहीं पर शेयर किया हो तो, बट इट्स नॉट अलाउड, सो आई विल नॉट मेक इट। बट येस, इट्स गोना बी समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग इफ़ यू वॉन्ट टू ट्राई दिस थिंग। यहाँ आने के बाद में बहुत सारे एडल्ट शोज़ होते हैं, लेडी बॉय शोज़ होते हैं, नाइट शोज़ होते हैं, वो आकर आप देख सकते हैं। नो प्रॉब्लम इन दैट। सो येस, आई एम गोइंग इनसाइड एंड लेट मी चेक दैट व्हाट्स देयर। So mesmerizing, I can't even imagine कि कोई शो इतना सुंदर कैसे हो सकता है। It was like, मैं समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या हो रहा था। ये इतना ज़्यादा इल्यूजन, इतना ज़्यादा ड्रामा, इतना ज़्यादा कलरफुल शो था ये। I can't even explain you. I wish मैं फ़ोटो या वीडियोज़ आपको कुछ दिखा सकती थी, but allowed नहीं है। But it is one of the best show I have ever seen in my life. You must visit this place, please. It's amazing show, amazing. 10 on 10, 100 out of 100, 200.